Hi everyone, so in this video I'll tell you about a concept that helped me grow. ठीक है, मेरी लाइफ में जो भी ग्रोथ है छोटी मोटी उसमें मुझे इस कॉन्सेप्ट ने काफ़ी हेल्प किया और ये मैंने खुद ही डिफाइन किया है क्योंकि ये सीखते सीखते करते करते आया. सो आई थॉट आई शुड शेयर विद यू. इस कॉन्सेप्ट में तीन चीज़ें आती हैं. पहली चीज़ है प्रेजेंटेशन. मैं हमेशा सबको बोलता हूँ, देखो लाइफ में कुछ भी हो ना, सबसे पहले पीपल जज यू. द मोमेंट यू आर इन फ्रंट ऑफ समवन फॉर एनी थिंग, द फर्स्ट थिंग द पर्सन सी इज दैट they see you, they judge you and then they decide that is it going to happen or not. Presentation. अब एक scenario देता हूँ. जैसे एक student हो आप, आपने अपना course complete किया, job के लिए apply किया, interview. Interview के time पे एक जो interviewer होता है उसकी एक imagination होती है, the candidate should be like this. Do you fit in that imagination or not? ठीक है, अब presentation का मतलब looks नहीं होते हैं. A lot of time people confuse presentation with looks. No, it's not. It is all about how you present yourself in the table. Okay? अब ये किसी भी scenario में हो सकता है. हमको लगता है job होना is sufficient. Job is just the beginning of everything. Job से तो कहानी अब शुरू हुई है. Now every day you have to convince your stakeholder that you are worth it. अब stakeholder कौन हो सकता है? When a company you are working is your own owner or boss or whoever. फिर उसके बाद जो है आपके clients and the industry and a lot of people who are the stakeholders, and every stakeholder should agree that you are the right person, right? So presentation is something that the first thing every human do is they judge. Okay, they see you, they judge you. Second चीज जो आती है वो आता है communication. और मैं हमेशा इसमें वो स्टोरी सुनाता भी हूँ कि मेरी लाइफ में कम्युनिकेशन इसलिए सबसे ज़्यादा मैटर करता है बिकॉज आई कम फ्रॉम अ स्मॉल प्लेस ऑफ यूपी एंड ठीक से इंग्लिश बोलना तो दूर की बात है, ठीक से जो हम सीखड़ी हिंदी बोलते हैं वो भी बोलना नहीं आता, राइट? सो दैट बिकम्स अ वेरी डिफिकल्ट स्पॉट फॉर यू दैट वेन यू गो एंड यू टॉक एंड पीपल से वॉट नो यू डोंट फिट, यू आर अ मिस फिट. ओके, तो अब जब मिस फिट हो तो यू हैव टू मे बी इम्प्रोवाइज योर सेल्फ अनटिल यू बिकम फिट. So, communication skills helps a lot. At least, my life, I got a lot of help because of the communication skills and because of the work I've done on my communication skills. That helped me grow. ठीक है? अब जो मैंने बोला presentation, सबसे पहले human psychology क्या होती है? पहले आपको देखा, उसने judge किया. Judge करने के बाद उसने decide किया, हाँ, this is the person I want to talk to. It's okay. But the next thing that happens is you open your mouth. And you open your mouth, that is the situation where person decide, okay, am I going ahead or not? Okay? So, कम्युनिकेशन. आप जब मुंह खोलो तो सामने वाले को समझ आएगी, नहीं यार, दिस पर्सन इज एक्चुअली द पर्सन आई एम लुकिंग फॉर. ओके, सो कम्युनिकेशन. एंड जो तीसरी चीज है ना, विच इज द चेरी ऑन द टॉप, विच इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट, मैं सबको एडवाइस करता हूँ. जैसे मैं अक्सर ये एग्जाम्पल देता हूँ, अगर मैं आपसे बोलूँ कि अमिताभ बच्चन, तो आपको किस चीज की याद आएगी? यू विल से एक्टिंग. अगर मैं बोलूँ विराट कोहली, यू विल से क्रिकेट. अगर मैं बोलूँ रतन टाटा या आनंद महिंद्रा, यू विल से बिजनेस, राइट? That is called specialization. जब आपको ये बताने की जरूरत ना पड़े कि what you are known for, that is your specialization. ठीक है? और वो specialization build करने में कई बार सालों लगते हैं, कई बार इंसान की पूरी जिंदगी निकल जाती है, कई बार कुछ लोग fast होते हैं और जल्दी gain कर लेते हैं. But the most successful persons are those who have a specialization. So the next thing you have to work on the specialization, and that is what I call is a success triangle. Presentation, communication, specialization. And I always say to everyone, अगर ये तीन चीज़ों पर आप अच्छे से काम कर लोगे ना, तो nothing can stop you to grow. ठीक है? अब success का parameter, success की definition सबकी अलग अलग है. तो किसी के लिए 1,00,000 रुपये भी success होने का factor है, और किसी के लिए 10,00,000 रुपये भी successful नहीं होगा. किसी के लिए एक normal job भी, he is a successful person, कोई एक company में CEO होके भी खुश नहीं होगा. So, सक्सेस के पैरामीटर्स तो अलग अलग हैं, बट वन थिंग दैट डिफाइंस इज कि भाई तुम्हें एक बेसिक आगे ग्रो करने का रास्ता जरूर मिल जाएगा इफ यू वर्क ऑन 3 things, प्रेजेंटेशन, कम्युनिकेशन एंड स्पेशलाइजेशन. अब बात आती है अगली चीज़ कि भाई इसको किया कैसे जाए. ठीक है, आप बता तो दिया कि हाँ ये करना है, बट हाउ टू डू इट. देखो, प्रेजेंटेशन का मतलब ये होता है कि यू हैव टू सी वॉट इज द सिचुएशन एंड वॉट शुड बी द राइट attire for you, है ना? That matters. आप एक interview में जाओगे तो shorts पहन के नहीं जा सकते हो, और beach पे जाओगे तो suit पहन के नहीं जा सकते हो. ये basic है. उसके बाद today we are living in the age of internet. तो अगर आप search करोगे
you will get almost every input on what should be the right thing for right occasion. So you can go on and do that. Second is that it should not be expensive. It should not be out of your pocket. ऐसा नहीं होना चाहिए कि भाई मेरे पास पैसे नहीं है बट मुझे शौक पूरे करने हैं. नहीं, you can start from small small step. Take small step. धीरे धीरे grow करो. सब कुछ एक साथ नहीं होगा, सब कुछ कल नहीं होगा, लेकिन करते जाओगे तो जरूर होगा, एक दिन होगा. ओके, सो प्रेजेंटेशन, यू हैव टू बी प्रेजेंटेबल. सेकेंड चीज इज कम्युनिकेशन. देखो ये बहुत डिफिकल्ट पार्ट है. अगर आप सोचो कि कल मेरा कम्युनिकेशन इम्प्रोवाइज हो जाए, दैट इज नॉट पॉसिबल. स्पेशली इफ यू लिव इन प्लेसेस लाइक यूपी, इफ यू हैव दैट हिंदी स्पीकिंग, ओके, इट इज वेरी डिफिकल्ट. ठीक है, आपने 18-20 साल एक पर्टिकुलर वे में लाइफ को जिया है, उसके बाद आप चाहोगे एकदम से वो चेंज हो जाए, दैट्स नॉट पॉसिबल. दूसरा, मैं ये भी बोलता हूँ, जरूरी नहीं कि मतलब इंग्लिश का मतलब ही कम्युनिकेशन होता है. ठीक है, वी लिव इन अ ग्लोबलाइज्ड वर्ल्ड, इंग्लिश लैंग्वेज इज इंपॉर्टेंट, बट इसका मतलब ये नहीं कि दिस इज मैंडेटरी, कि नहीं इंग्लिश नहीं बोलोगे तो कम्युनिकेशन इज नॉट गुड. बट आई सजेस्ट टू एवरीवन कि भाई बेसिक इंग्लिश आना चाहिए. कोई आपसे बात करे, जो बेसिक डे टू डे इंग्लिश है वो आपको आएगी तो इट इज़ बेटर. उसमें भी एक सोफिस्टिकेटेड बेटर तरीके से आप बोलोगे तो इट इम्प्रेस पीपल. ओके, स्पेशली जब आप फर्स्ट टाइम सेकेंड टाइम किसी से मिल रहे हो, कोई स्पेशल ओकेजन है, आपका जॉब इंटरव्यू ग्रोथ बहुत सारे जो फैक्टर्स होते हैं उसके लिए दिस इज इम्पॉर्टेंट. अब जो सबसे टफ है वो है स्पेशलाइजेशन. स्पेशलाइजेशन इज नॉट अ वन डे थिंग, इज नॉट अ वन ईयर थिंग, इज नॉट अ वन डेकेड थिंग फॉर मैनी पीपल इंक्लूडिंग माई सेल्फ. ओके, सालों साल लग जाते हैं घिसते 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 घिसते, आपको पता लगता है कि यार अच्छा दिस इज द एरिया आई वॉन्ट टू वर्क. उसके बाद आपको सेल्फ डाउट आएगा, करना है नहीं करना है, क्यों करना है, क्या करना है, सो मैनी थिंग्स. बट देन धीरे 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 अगर आप एक सही डायरेक्शन में आगे बढ़ते जाओगे, जो आपको लगेगा कि नहीं यार ये ठीक है, दिस इज द डायरेक्शन आई थिंक आई शुड गो, देन स्लोली एंड ग्रेजुअली यू विल बी एबल टू डेवलप द स्पेशलाइजेशन. हाँ, ये जरूर है कि सम पीपल आर वेरी क्लियर, सम पीपल हैव कंप्लीट क्लैरिटी कि भाई मुझे यही करना है, दे गो ऑन एंड डू इट इन फ्यू ईयर्स, दे आर नोन फॉर देयर स्किल. ओके, सो स्पेशलाइजेशन इज समथिंग, इट इज नॉट फॉर ऑल, इट इज नॉट फॉर एवरी वन टू डेवलप इन द सेम टाइम फ्रेम. किसी की चैप्टर 1 में ही स्टोरी सक्सेसफुल हो जाती है, किसी के चैप्टर 10 में भी स्ट्रगल ही रहता है. सो स्पेशलाइजेशन इज अ टाइम टेकिंग थिंग, बट यू हैव टू स्टार्ट एंड कीप डूइंग दैट. तो ये थोड़ा सा ज्ञान था आज के लिए. आई थॉट कि मैं अपनी नॉलेज को भी थोड़ा थोड़ा धीरे धीरे शेयर करता रहूं लोगों के साथ. इट इज़ इम्पॉर्टेंट, अदरवाइज नॉलेज का क्या ही मतलब है अगर आपने गेन किया. तो ऐसे ही छोटे छोटे मेरे जो लाइफ लेसन्स हैं, वीडियोस हैं, उनको भी आई एम थिंकिंग टू रिकॉर्ड एंड शेयर विद यू. आई विल कीप शेयरिंग. थैंक यू सो मच इफ यू हैव वॉच्ड टिल द एंड. आई विल टॉक टू यू इन द नेक्स्ट वीडियो. थैंक्स अ लॉट.